Thanks. Welcome to the Get Solution India. So this is the last lecture or fourth lecture on the oscillator. Okay, so radio frequency oscillator. So radio frequency oscillator कैसे design हम कर सकते हैं? Okay, अभी तक हमने देखा था कि हम audio frequency oscillator RC या फिर Van Brist से design कर सकते हैं. अगर हमें high frequency के लिए जाना है, तो high frequency design करने के लिए हमें LC पे जाना पड़ेगा. Using the LC, L and C. Okay, तो LC is used to generate high frequencies. Okay, so it is used to generate high frequency. Okay, so it is used to generate high frequency. Okay, so सबसे पहले I am discussing here the Hartley oscillator. After that I will discuss the Colpitt oscillator and Crystal oscillator. So there are three oscillator. They are used to generate the high frequency. तीन oscillator हैं जिनका use किया जाता है high frequency generate करने के लिए. Okay. So first I am coming on the Hartley oscillator. Hartley oscillator में क्या है? This is the feedback network. Okay. So this is the beta network. Okay. ये आपका beta network. This is the beta factor. Colpitt में ये आपका beta factor है. इसमें आपका ये पूरा beta factor है. This is the beta factor. और ये आपका gain है A A A. तो ये आपका gain provide कर रहा है. इस तरह से हमको मिल रहा है Y Y X is equal to A Y 1 minus A beta. Okay, so A beta is equal to 1. So that we are getting a frequency. Okay, so or इसको हम tune कर रहे हैं. We are tuning using this L and C. Okay, and this L C tuned frequencies depend on the value of L and C. Okay, so this is the tuned frequency. F0 is equal to 1 by 2 pi under root of L A plus L B, L A plus L B into C. okay, so ये जो value C है, ये पूरा का पूरा underscore under root के अंदर है. okay, सब कुछ ये C भी underscore के under root के अंदर है. तो the frequency of this, तो यहाँ पे ये जो आपका amplifier है, ये आपको gain provide करेगा. okay, और ये gain के साथ पे 180 degree का phase shift भी देगा, और बाकी का 180 degree phase shift आपका ये feedback network देगा. ये 180 डिग्री का फेज शिफ्ट देगा. तो टोटल मुझे जो आउटपुट मिलेगा, आउटपुट मुझे मिलेगा 180 प्लस 180 इज इक्वल टू 360. तो मुझे के पूरा का पूरा सेक्टर मुझे इस तरह से मिलने वाला है 360 का. ओके, तो ये आपका हॉटले होगा जिसमें एल ऊपर आएंगे और सी उसके साथ में यहां पे पैरेलल में आएगा. तो एल आर इन सीरीज एंड सी इन द पैरेलल. अगर Colpitt है तो इसका उल्टा है. Colpitt ऑसिलेटर Colpitt says that they are in the series, capacitor are in the series and L उसके साथ parallel में. ये आपका tuned करता frequency को. This is the beta. ये tuned करता frequency को. And the tuned factor frequency is equal to दो जो tuned frequency वो f0 है 1 by 2 pi under root of LC C equivalent. ये total C A C B का total equivalent. ये दोनों किस में है? ये दोनों series में है. Okay, series में parallel total combination का ना क्या आएगा? 1 by C equivalent is equal to 1 by C1 plus 1 by C2. ये आता है. तो हम equivalent निकाले तो क्या आएगा? CA plus CB by CA into CB. तो ये total equivalent capacitance यहाँ आएगा frequency. अगर हमें tuned frequency निकालनी है, किस पे ये output frequency generate करेगा, तो the output frequency for this oscillator is equal to 1 by 2 pi under root of L into C equivalent. So ये आपका Colpitt oscillator. तो difference क्या है Colpitt और Hartley oscillator में? Frequency का difference है कि ये LA plus LB into C आता है. तो मतलब ये दोनों ये सीरीज में, तो सीरीज में आपके इंडक्टेंट ऐड हो जाते हैं, और ये भी सीरीज में, लेकिन सीरीज में कैपेसिटेंस ऐड ना होके इस तरह से निकलता है इक्विवेलेंट. तो दोनों में फ्रीक्वेंसी सेम निकल रही है. एल इनटू सी अंडर रूट ऑफ एल इनटू सी, यहां भी आपका अंडर रूट ऑफ एल इनटू सी ही निकल रही है. यहां पे टोटल इक्विवेलेंट क्या है? एल ए प्लस एल बी. यहां पे क्या है? दोनों का सीरीज कॉम्बिनेशन. तो यहां पे इंडक्टेंस का सीरीज कॉम्बिनेशन है, यहां पे कैपेसिटेंस का सीरीज कॉम्बिनेशन. तो एक्चुअल में फ्रीक्वेंसी आपकी क्या है? f0 is equal to 1 by 2 pi under root का lc. यहां भी वही आ रही है, f is equal to 1 by under root of lc. यहां पे फ्रीक्वेंसी सेम आ रही है, तो फ्रीक्वेंसी वही है, लेकिन यहां पे दो है, तो यहां पे l a plus l b, यहां पे दो कैपेसिटेंस सीरीज में, तो इन दोनों का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस. ओके, सो ये इसकी फ्रीक्वेंसी होगी. ये याद रखने का फार्मूला है, ये भी याद रखने का फार्मूला है. ये इसकी फ्रीक्वेंसी होगी, ये याद रखने का फार्मूला है, ये याद रखने का फार्मूला है. सर्किट याद रखने का है कि किस तरह से ये सर्किट डिजाइन है, ये सर्किट याद रखने का है. तो ये आपका हाई फ्रीक्वेंसी जनरेट करने के लिए आपका हार्टली और Colpitt ऑसिलेटर है. अब हम आते हैं क्रिस्टल ऑसिलेटर पे. ये आपका क्रिस्टल ऑसिलेटर है.
क्रिस्टल ऑसिलेटर में डिफरेंस क्या है, जैसे कॉल्पिट ऑसिलेटर है वही है, कॉल्पिट ऑसिलेटर में नीचे जो आपका इंडक्टेंस था वहां पे हमने क्रिस्टल लगा दिया, तो ये जो ट्यूब होगा ये फिक्स होगा, ये दोनों वेरिएबल फ्रीक्वेंसी देगा, यहाँ पे हम इसको वेरी बना सकते हैं, यहाँ पे इसको वेरिएबल बना सकते हैं यूजिंग द गैंग कैपेसिटर। हम यहाँ क्या करेंगे गैंग, तो गैंग कैपेसिटर यहाँ भी यूज कर सकते हैं, यहाँ भी हम गैंग कैपेसिटर यूज करेंगे, तो गैंग कैपेसिटर यूज करके वेरिएबल कैपेसिटर यूज करके अलग अलग फ्रीक्वेंसी जनरेट की जा सकती है, लेकिन यहाँ पे हम गैंग कैपेसिटर यूज नहीं कर सकते, अगर यूज करेंगे तो भी फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे जो फ्रीक्वेंसी है जो आपका क्रिस्टल ऑसिलेटर है उसमें आपका ये गेन फैक्टर होता है, ओके ये गेन फैक्टर है कॉमन एमिटर एम्पलीफायर, ये भी कॉमन एमिटर है, ये भी कॉमन एमिटर है, ये भी कॉमन एमिटर एम्पलीफायर है, ये गेन फैक्टर होता है, और फ्रीक्वेंसी क्या है ये ऑसिलेटर पे डिपेंड करेगी, ओके ये ऑसिलेटर फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करेगी, जो भी ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी होगी वही इसकी फ्रीक्वेंसी होगी, तो हम यहां पे फ्रीक्वेंसी को वेरी नहीं करते, लेकिन दिस इज द मोस्ट स्टेबल ऑसिलेटर, जो भी जितने भी हम माइक्रोप्रोसेसर यूज करते हैं सिस्टम में भी जो यूज करते हैं फ्रीक्वेंसी जनरेटर को हम क्रिस्टल ऑसिलेटर फ्रीक्वेंसी यूज करते हैं, तो जो भी सिस्टम या आपका मोबाइल फोन है इसमें भी जो फ्रीक्वेंसी यूज होती है ओके जो क्लॉक फ्रीक्वेंसी यूज होती है वो क्रिस्टल ऑसिलेटर यूज होती है, तो ये मोस्ट स्टेबल ऑसिलेटर, दिस इज द मोस्ट स्टेबल, दिस इज द मोस्ट स्टेबल ऑसिलेटर, क्योंकि ये क्रिस्टल ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है, तो क्रिस्टल ऑसिलेटर की यूनिक फ्रीक्वेंसी होगी, उस यूनिक फ्रीक्वेंसी पे चाहे ये वेरिएबल है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, तो किसी में कोई चेंज वेरिएशन नहीं, ये क्रिस्टल ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी है, तो ये मोस्ट स्टेबल है, और इसका ही यूज हम यूज करते हैं मैक्सिमम, तो इसका यूज इसका एप्लीकेशन क्या है, मोबाइल फोन कंप्यूटर और भी जितने भी स्टेबल सिस्टम है ओके इनका यूज क्या होता है, फ्रीक्वेंसी जनरेटर, जो लैब्स में यूज होता है फ्रीक्वेंसी जनरेटर और ऑसिलेटर्स, ऑसिलोस्कोप, जो ऑसिलोस्कोप लैब्स में यूज होते हैं उसमें हम कॉल्पिट और या फिर हार्टली ऑसिलेटर यूज करते हैं, वहां पे हम ट्यून करते हैं फ्रीक्वेंसी को यूजिंग द गैंग कैपेसिटर्स, वो जो बटन लगी रहती है ना वॉल्यूम वो गैंग कैपेसिटर होता है, उससे हम कम ज्यादा करके फ्रीक्वेंसी अलग अलग हम देखते हैं कि उसमें फ्रीक्वेंसी इस तरह से जनरेट होने रहती है, फिर हम उसमें उस गैंग को दबाते हैं तो ये इस तरह से होने लग जाता है ओके फिर और गेन को दबाते थे ये और इस तरह से होने लगता है, तो वो गैंग कैपेसिटर की फ्रीक्वेंसी जो हम जो वॉल्यूम को दबाते वो गैंग कैपेसिटर होता है, गैंग कैपेसिटर से हम फ्रीक्वेंसी को ट्यून करते हैं, तो वो वहां पे हॉटली या कॉल्पिट ऑसिलेटर यूज होता है जो हमारे लैब्स में यूज, लेकिन मोबाइल फोन्स के अंदर जो क्रिस्टल ऑसिलेटर आप कभी अगर कोई भी किट को ओपन करके देखोगे जैसे फॉर एग्जांपल आप आर्डिनो को देखोगे तो आर्डिनो में भी एक इस तरह से आपका एक यूनिट लगा रहता है, ये आपका स्टील का होता है चमकता हुआ रहता है, तो वो क्रिस्टल ऑसिलेटर होता है मोस्ट ऑफ टाइम, तो क्रिस्टल ऑसिलेटर एक फिक्स फ्रीक्वेंसी है जिससे ये फिर फ्रीक्वेंसी ये फिक्स दे देता है, फॉर एग्जांपल ये तो फिक्स दे रहा है लेकिन हमारा जैसे कि फॉर एग्जांपल ये क्रिस्टल ऑसिलेटर फ्रीक्वेंसी आपकी 1 गीगाहर्ट्ज़ दे रहा है, 1 गीगाहर्ट्ज़ दे रहा है हमें फ्रीक्वेंसी, तो लेकिन मेरा जो माइक्रोप्रोसेसर है वो 1 मेगाहर्ट्ज़ पे काम करता है या फिर 0.5 मेगाहर्ट्ज़ पे या 500 मेगाहर्ट्ज़ पे काम करता है, 500 मेगाहर्ट्ज़ पे काम करता है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, फ्रीक्वेंसी डिवाइडर यूज करना पड़ेगा, ये फ्रीक्वेंसी को मैं डिवाइड करूंगा और इतनी फ्रीक्वेंसी जनरेट करूंगा, तो ये क्रिस्टल ऑसिलेटर एक आइडियल एक गोल्ड स्टैंडर्ड फ्रीक्वेंसी देगा, अब उससे अलग अलग फ्रीक्वेंसी जनरेट करने के लिए हम फ्रीक्वेंसी डिवाइडर्स यूज करेंगे ओके। एक और फ्रीक्वेंसी जनरेटर होता है ओके, और दैट फ्रीक्वेंसी जनरेटर इज द रिंग ऑसिलेटर, रिंग ऑसिलेटर में हम इन्वर्टर्स यूज करते हैं और इन्वर्टर्स आपकी अलग अलग फ्रीक्वेंसी देते हैं, तो ये रिंग ऑसिलेटर, रिंग ऑसिलेटर में क्या करता है जैसे ये 0 था 1 हो गया, ये 1 था 0 हो गया 1 हो गया, तो टोटल मुझे, लेकिन ये आपको साइनोसोइडल फ्रीक्वेंसी नहीं देता है, ये आपको देगा, आपको एक पल्स जनरेट करेगा स्क्वायर वेव, ये स्क्वायर वेव जनरेटर होता है, तो ये आपका रिंग ऑसिलेटर है, सो दिस इज द रिंग ऑसिलेटर, और इसकी जो आपकी जो फ्रीक्वेंसी जो जनरेट करता है वो क्या करता है, रिंग ऑसिलेटर है ओके, और इसकी जो आपकी ड्यूटी साइकिल होती है, ये जो ड्यूटी साइकिल है, ये ड्यूटी साइकिल डिपेंड करती है कि इन सब के आपके टोटल डिले पे, जैसे ये 1 डिले, ये 2 डिले, ये 3 डिले, तो मैं डिले अगर डी बोलता हूं तो इसकी ड्यूटी साइकिल जो होगी, ड्यूटी साइकिल इज इक्वल टू 3d, हर एक का डिले डी है ओके, और फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, फ्रीक्वेंसी हो जाएगी f इज इक्वल टू 1/6d, क्योंकि फ्रीक्वेंसी टोटल यहां होगी, तो ये 3d है, ये 3d है, तो टोटल 6d हो जाएगा,
ये क्वेश्चन आते रहते हैं गेट में कि कितनी इसकी ड्यूटी साइकिल है, कितनी फ्रीक्वेंसी है, रिंग ऑसिलेटर इस तरह से बना दिया जाता है। ओके, तो ये आपका पल्स जनरेटर सर्किट है जो कि स्क्वायर जनरेटर या फिर नॉन साइनसॉइडल ऑसिलेटर है। तो नॉन साइनसॉइडल ऑसिलेटर इज द रिंग ऑसिलेटर। सो दिस इज द ऑल अबाउट द ऑसिलेटर्स। थैंक यू वेरी मच।